Good morning, guys. This is Kajal Yadav, and I welcome you all on Shaurya and Vivek. This is our chemistry classes for your CDS exam, and today's lecture is in continuation of your last lecture that we have started yesterday. That was on acids and bases. So today we are also continuing that lecture. That is the same lecture, acids and bases. Kal tak we have completed half of the lecture, and today we will complete it. After the completion of this lecture, I will give you some previous year questions and we will solve them together. Okay, so let's start the class now. And if I'm audible to you, then let me know in the live chat so that I can start the class. Okay. Okay, so I'm audible. Neelam is saying, ma'am, मैंने अभी CBSE की preparation start की है. What I do? Your CBSE exam is on 10th and this is your today is your 27, right? So you can do nothing. Just if you have started, only if you have started CDET preparation today, then फिर भी थोड़ा chances है. But if you have started the government exams preparation just today, then this is not useful for you. Either you can go and give the CDET exam to check what kind of paper it is, to know the pattern, to know the timings, to have a practice, to have a taste of the exam center. If you do not want to waste your one attempt, then you can wait and start preparing from now for the next attempt. That will be in, I think, August or November mein hota hai shayad. Okay, September mein hoga, because the UPSC has changed the timing. So abhi September mein hoga aapka CDS 2. Then you can go for that exam. And if you are preparing, like CDS is your first time, but you have given other exams, other any SSCs, FCAT or any other exam, then you can go for this exam. Okay. Neelam, I'm preparing for 2023. Then you need not to go. If you have lot of attempts, then you can go and check, get the question paper, check the what is the taste of the exam. And if you have lot of attempts, otherwise, if you have limited attempts, then you cannot. You should not go and you should wait. कि आप अपना एक attempt waste ना करो. Okay. So let's start the class now. So today we are starting with salts. Yesterday we have dealt with acids and bases, what are the identification methods for them, and today we will be dealing with salts. Okay, you have cleared Delhi Police XMS, then you can go. I think you must be abhi aapke itna age nahi hua hoga, so you can go for this exam. Okay, so today we will be dealing with salts. What is a salt? A salt is a combination of an anion of an acid and cation of a base. Anion is always negatively charged and cation is always a positively charged. So what is a salt? It is a combination of ions from acids and bases. From acid, we will have a negative part, that is anion, and from base, we will be getting cation, that is positive part. Combining that, we will get salt. For example, KCl. In KCl, we have K positive and Cl negative. And negative, yani ki anion is coming from acid, so Cl will be distributed, will be donated by acids. For example, HCl se ho sakta hai ki aapko Cl mila ho, and cation, that is a positive, so K is a positive, so this is your cation. This will be coming from a base. For example, KOH is a base because it has OH negative. HCl is an acid because it has H positive. So KOH में OH नेगेटिव था, तो इसने क्या दिया, ये पॉजिटिव हो गया. तो K प्लस आपका कहाँ से आया है, बेस से. Cl आपका कहाँ से आया, HCl से. फॉर एग्जाम्पल, जस्ट टू अंडरस्टैंड, किसी से भी आ सकता है. तो आपका क्या बन गया, आपका KCl, दैट इज योर सॉल्ट. सॉल्ट इज वॉट, अ कॉम्बिनेशन ऑफ अनायन ऑफ एन एसिड एंड कटायन ऑफ अ बेस. दैट मीन्स इट इज न्यूट्रल, पॉजिटिव एंड नेगेटिव बोथ आर देयर. मतलब इट इज नॉट न्यूट्रल इन दैट सेंस, बट इट हैज पॉजिटिव एंड नेगेटिव. दैट इज पॉजिटिव इज फ्रॉम बेस एंड नेगेटिव इज फ्रॉम एसिड. ओके, now second is, for example, salt is NaNO3, in which Na is positive, NO3 is negative. Third is CaSO4. CaSO4 is what, calcium is positive and SO4, that is sulfur dioxide, is the negative. ठीक है, so salts are usually prepared by neutralization reaction of an acid and base. And how do we get salts? By neutralization reaction, जो कल हमने पढ़ी थी, when acid is added to a base, it gives you salt plus water plus heat. That was the reaction that we have dealt earlier in yesterday's class. So acid plus base equals to salt plus water plus heat.
So in this class we are dealing with salts. So how do we get them? Salts are we get by neutralization reaction, that is of an acid and a base. Whenever we react an acid with a base or a base with an acid, we get a salt as the product and water and heat. Okay. Now common salt. What is common salt? NaCl. Sodium chloride is referred to as common salt because it is used all over the world for cooking. Why sodium chloride is called common salt? Because it is common among all the world cuisines. Har kisi country mein everyone uses NaCl as a salt. So that is why NaCl becomes common salt, because it is common among the people of the world. Okay. Now family of salts. Family of salts कौन से होते हैं? Salts having the same cation or anion belong to the same family. For example, NaCl, KCl और LiCl. किसी कोई भी ऐसा सॉल्ट जिसमें से या तो कोई कटायन सेम फैमिली का हो या फिर कोई अनायन सेम फैमिली का हो. कटायन यानी कि पॉजिटिव एंड अनायन यानी कि नेगेटिव, तो वो क्या होगा? सेम फैमिली. फॉर एग्जांपल इन दिस एग्जांपल NaCl, KCl एंड LiCl, दे ऑल हैविंग Cl कॉमन, दैट इज Cl नेगेटिव, दैट मीन्स इट इज एन अनायन. एंड अनायन्स कम फ्रॉम ए फॉर अनायन, ए फॉर एसिड. अनायन कम्स फ्रॉम एसिड. So it is belong to the same family because it has chlorine in common. So these all salts are belong to the same family of chlorine. Okay. Now pH of salts. Salts ki pH kya hoti hai? A salt of a strong acid or a strong base will be neutral in nature. Jab aapka strong acid, when you have strong acid plus strong base, that means both the acid and base are strong, then the reaction will be neutral. The salt aega aapka neutral because both are strong. Acid is also strong, base is also strong. Then strong strong cancel out each other, your base will be your salt will be neutral in nature. So a salt of a strong acid and a strong base will be neutral in nature. That is, neutral means pH equals to 7 approximately. A salt of a weak acid and a strong base will be basic in nature. Next is, when acid is weak, it combines with strong base, then the resultant salt will be basic in nature. Why? Which is stronger? Acid is weak, so it will overpower. Base will overpower acid. That means the your salt will be basic in nature because your base is strong and acid was weak. So acidic nature will not show in salt. Only the basic nature will be shown. That is why the salt will be basic in nature. That is, basic means pH will be greater than 7. Okay. Third is, a salt of a strong acid and a weak base will be acidic in nature. If reverse is this, अगर यहाँ पे acid की जगह base weak हो और base की जगह अगर आपका acid strong हो, तो the result will be acidic in nature. The salt आपका होगा, that will be acidic. Why? Because base आपका weak हो गया, तो ये आपका नीचे हो जाएगा, और आपका acid because it is strong, then it will dominate and the nature of the salt will be acidic. ठीक है, then pH will be less than 7. यानी कि acidic होने के लिए क्या होना चाहिए? pH 0 to 7. Okay. So the pH of a salt of a weak acid and a weak base determined by conducting a pH test. But if both are weak, weak acid plus weak base, then you cannot say it is not defined, not defined like this. It is not defined because both are weak, so you cannot say the resultant salt will be acidic or basic. You have to do test for that. You have to do pH test, and only that you will only then you will get to know that the pH of the salt will tell ki it is basic in nature or acidic in nature. For example, you conducted a pH test of a salt which was formed from a weak acid and a weak base. If its pH is less than 7, then it will be acidic, and if pH comes out to be more than 7, then it will be basic. Okay. Now preparation of sodium hydroxide. In next 3 to 4 slides, whatever I will be teaching you, that is important because any form of question can be formed from this, and questions have come from this slide. For example, preparation of sodium hydroxide. What is the chemical formula for this? That is NaOH. What is the chemical name? Sodium hydroxide, also known as caustic soda. That is its common name. Okay, so UPSC can ask you what is the chemical formula for caustic soda. You should know it is NaOH. Or he can give you NaOH and he will ask you what is the common name for this. That will be caustic soda. Or he can ask you NaOH, what is the chemical name? Then you will tell him that it is sodium hydroxide. Okay, what is the preparation? Preparation is chlorine alkali process.
दैट इज कॉल्ड क्लोर एल्कली प्रोसेस के थ्रू इसकी प्रिपरेशन होती है, दैट इज योर सोडियम हाइड्रोक्साइड. हाउ इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ ब्राइन इज कैरिड आउट. ब्राइन इज मीन्स अ सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट. जब कॉमन सॉल्ट का अगर वाटर में आपने सपोज दिस इज योर वाटर, आपने वाटर के अंदर अगर आपने सॉल्ट मिक्स किया है, कॉमन सॉल्ट मिक्स किया है, दैट विल बी कॉल्ड ब्राइन. ठीक है, तो जब इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं ब्राइन सॉल्यूशन में, तो आपको क्या मिलता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड. अब इसमें जब इलेक्ट्रोलाइसिस करोगे तो दो आपके पास नोड्स होंगे, एक होगा कैथोड, एक होगा एनोड. तो एनोड जो आपका पॉजिटिव होता है उसके ऊपर क्या होगा? क्लोरीन रिलीज होगा. और कैथोड जो आपका नेगेटिव होता है उसके ऊपर क्या होगा? हाइड्रोजन रिलीज होगा. ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड रिमेन्स इन द सॉल्यूशन. जिस भी कंपाउंड से आप इसको प्रिपेयर कर रहे हो, जो यहाँ पे होगा, एक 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 कॉर्नर में जाके आपका सॉल्यूशन में क्या इकट्ठा हो जाएगा? दैट विल बी NaOH. व्हेन यू विल गेट दिस वाटर, यू विल फिल्टर इट, यू विल गेट NaOH, दैट इज योर कास्टिक सोडा. सो दिस इज द प्रिपरेशन फॉर कास्टिक सोडा, दैट इज थ्रू इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ ब्राइन, एंड द केमिकल नेम फॉर दैट प्रिपरेशन इज क्लोर एल्कली प्रोसेस. ओके, सो वॉट आर द एवरी पॉइंट इज इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर. वॉट इज कास्टिक सोडा? NaOH. वॉट इज द केमिकल नेम? सोडियम हाइड्रोक्साइड. हाउ इट इज प्रिपेयर? इलेक्ट्रोलाइसिस. एनोड पे क्या रिलीज होता है? क्लोरीन. ये इतना डिटेल में नहीं पूछेंगे कि एनोड और कैथोड पे क्या रिलीज होता है, बट फॉर द सेक ऑफ इंफॉर्मेशन यू शुड नो कि एनोड पे क्लोरीन रिलीज होता है एंड एट कैथोड हाइड्रोजन इज रिलीज. ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड रिमेन्स इन द सॉल्यूशन. और जब आपका हाउ विल यू कलेक्ट दैट? दैट इज योर कास्टिक सोडा. कास्टिक सोडा विल रिमेन इन द सॉल्यूशन, दैट इज इन द ब्राइन सॉल्यूशन. यू विल गेट दैट सॉल्यूशन, यू विल फिल्टर इट आउट, और यू विल डू डिस्टिलेशन ऑफ दैट. वट एवर वे, यू विल गेट दी सोडियम हाइड्रोक्साइड, दैट इज योर कास्टिक सोडा. ओके, नेक्स्ट इज योर ब्लीचिंग पाउडर. ब्लीचिंग पाउडर का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? CaOCl, दैट मीन्स इसमें सी एल दो होते हैं. या तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो या फिर ऐसे भी लिख सकते हो. दैट इज योर CaOCl2, यानी कि कैल्शियम ऑक्सीजन एंड क्लोरीन. इसकी प्रिपरेशन कैसे होती है? जब CaOH2, दैट इज कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की आप क्लोरीन के साथ रिएक्शन कराते हो, यू विल गेट दिस, दैट इज योर ब्लीचिंग पाउडर प्लस वाटर, दैट इज CaOCl2. दिस इज द फॉर्मूला फॉर योर ब्लीचिंग पाउडर. ओके, ऑन इंटरेक्शन विद वाटर द ब्लीचिंग पाउडर रिलीजेस क्लोरीन, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ब्लीचिंग रिएक्शन. जब भी आप वाटर के साथ ब्लीचिंग पाउडर की रिएक्शन कराते हो तो क्या होता है? क्लोरीन रिलीज होती है, जो कि जो आपका ब्लीचिंग एक्शन है, जो ब्लीचिंग का काम करते हैं वो क्लोरीन करती है, क्लोरीन गैस करती है. ठीक है, एंड सेकेंड थिंग, यूपीएससी कैन गिव यू दिस, लाइक या तो वो आपको राइट हैंड साइड दे देगा या फिर वो आपको लेफ्ट हैंड साइड दे देगा, एंड ही विल आस्क यू कम्प्लीट द रिएक्शन. एंड यू हैव टू कम्प्लीट कि इसका प्रोडक्ट क्या होगा. इसका प्रोडक्ट होगा ब्लीचिंग पाउडर, दैट इज CaOCl2 प्लस वाटर. तो यू शुड रिमेंबर द रिएक्शन ऑल्सो, द केमिकल नेम, द कॉमन नेम एंड इट्स यूज. ब्लीचिंग पाउडर का यूज क्या होता है? ब्लीचिंग में यूज होता है. ठीक है, इट इज एन ब्लीचिंग एजेंट. ओके, नेक्स्ट इज योर बेकिंग सोडा. बेकिंग सोडा का केमिकल नेम क्या होता है? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इज द केमिकल नेम ऑफ बेकिंग सोडा. केमिकल फॉर्मूला क्या होता है आपका? NaHCO3. ठीक है, एंड कॉमन नेम इज योर बेकिंग सोडा. प्रिपरेशन कैसे होती है? पहले पहले आप क्या करते हो? लाइमस्टोन को हीट करते हो. दैट इज लाइमस्टोन इज व्हाट? CaCO3. इसको आपने हीट किया तो आपको क्या मिलेगा? क्विक लाइम, दैट इज CaO. CaO का कॉमन नेम क्या होता है? क्विक लाइम प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस. देन CO, दैट इज कार्बन मोनोऑक्साइड, इज पास थ्रू अ कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ सोडियम क्लोराइड एंड अमोनिया. ठीक है, तो आप फिर क्या करते हो? इस सॉल्यूशन को, कार्बन मोनोऑक्साइड को, एक कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ सोडियम क्लोराइड, दैट इज NaCl, एंड अमोनिया, दैट इज NH3, इसमें इसके थ्रू पास कराते हो. देन यू विल गेट दिस NaCl प्लस NH3 प्लस CO2 प्लस H2O इक्वल्स टू NaHCO3. यहाँ पे आपका फाइनल प्रोडक्ट मिल जाता है, दैट इज योर बेकिंग सोडा. वॉट इज द केमिकल नेम फॉर दैट? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. एंड वॉट इज द फॉर्मूला? NaHCO3 फॉर योर बेकिंग सोडा. वॉट आर इट्स यूजेस? टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज होता है, पेपर इंडस्ट्री में यूज होता है, डिसइंफेक्टेंट की तरह यूज होता है, कुकिंग में यूज होता है, वॉशिंग में भी यूज होता है, क्लोथ्स वगैरह को वॉश करने के लिए, क्लीन करने के लिए कोई भी चीज. ठीक है, दीज आर सम कॉमन यूजेज ऑफ योर बेकिंग सोडा. एंड दिस क्वेश्चन हैव ऑलरेडी बीन आस्क्ड, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आ चुका है बेकिंग सोडा के ऊपर. ओके, नेक्स्ट इज योर वॉशिंग सोडा. वॉशिंग सोडा क्या होता है? केमिकल नेम होता है इसका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. That is the chemical formula for that. That is Na2HCO3. The preparation is Solvay process. Preparation का क्या नाम होता है? Solvay process. Chemical name sodium hydrogen carbonate. Chemical formula Na2HCO3. Common name is washing soda.
अब इसकी प्रिपरेशन क्या है, अगेन लाइमस्टोन को हीट करोगे, अगेन क्विक लाइम मिलेगा सेम एज योर बेकिंग सोडा। जैसे बेकिंग सोडा था फर्स्ट जो स्टेप है आपका, सिमिलर है, सेम है। देन सीओ इज पास, अगेन आप फिर एन ए सी एल एन एच फोर करोगे प्लस सीओ टू एच टू, तो यू विल गेट एन ए एच सी ओ थ्री प्लस एन एच फोर सी एल टू। ओके, यहाँ पे कुछ कुछ जगह पे जैसे यहाँ पे सी एल टू है वो मिक्सिंग है, क्यों? क्योंकि वेन एवर समटाइम्स आई राइट एंड पीपीटीज में लिखते हैं तो बेसिक्स के सबस्क्रिप्ट एंड सुपर स्क्रिप्ट जो है कभी कभी मिस आउट हो जाते हैं, तो यू कैन बैलेंस दैट। ओके, अगर कहीं पे आपको लगे कि रिएक्शन बैलेंस नहीं है तो बैलेंसिंग आप खुद कर लेना, ठीक है। वट आर द यूजेज ऑफ वॉशिंग सोडा इन ग्लास, सोप एंड पेपर इंडस्ट्री? कौन कौन सी इंडस्ट्रीज में यूज होता है वॉशिंग सोडा? ग्लास इंडस्ट्री में, सोप इंडस्ट्री में एंड पेपर इंडस्ट्री में। इट इज यूज फॉर सॉफ्टनिंग ऑफ वाटर। जब वाटर हार्ड वाटर होता है उससे क्लीनिंग नहीं होती प्रॉपर, देन यू एड वॉशिंग सोडा सो दैट द वाटर गेट्स सॉफ्टन एंड द डर्ट गेट्स रिमूव। एंड थर्ड इज डोमेस्टिक क्लीनिंग, घर की, घर में भी जो भी सफाई आपको करनी होती है उसमें भी ये यूज होता है। फॉर एग्जाम्पल, यू वॉन्ट टू क्लीन द टाइल्स और द फ्लोर्स और एनी थिंग, यू नीड, यू कैन यूज वॉशिंग सोडा। ओके, नेक्स्ट इज क्रिस्टल्स ऑफ सॉल्ट्स। वॉट आर दे? सर्टेन सॉल्ट्स फॉर्म क्रिस्टल्स। जो कुछ सॉल्ट्स होते हैं वो आपके क्या बनाते हैं? क्रिस्टल्स, बाय कंबाइनिंग विद अ डेफिनेट प्रपोर्शन ऑफ वाटर। जब आपका सॉल्ट है वो एक डेफिनेट प्रपोर्शन ऑफ वाटर के साथ कंबाइन करता है तो क्या बनाता है? क्रिस्टल्स बना लेता है अपने, ठीक है, सॉल्ट के क्रिस्टल्स। द वाटर दैट कंबाइंस विद द सॉल्ट इज कॉल्ड द वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन, एंड द वाटर दैट वॉज यूज, दिस वाटर इज कॉल्ड वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बिकॉज इट वॉज यूज टू फॉर्म क्रिस्टल्स ऑफ सॉल्ट इन अ रिएक्शन विद सॉल्ट। ओके, फॉर एग्जाम्पल प्लास्टर ऑफ पेरिस। प्लास्टर ऑफ पेरिस की प्रिपरेशन कैसे होती है? सबसे पहले होता है आपका ये वाला फॉर्मूला, दैट इज कॉल्ड जिप्सम, CaSO4.2H2O, इट्स कॉल्ड जिप्सम। वॉट इज द कॉमन नेम? जिप्सम। एंड वॉट इज द फॉर्मूला फॉर दैट? दैट इज CaSO4.2H2O। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट हैज ऑलरेडी बीन आस्ड बाई यूपीएससी सेवरल टाइम्स। प्लास्टर ऑफ पैरिस, जिप्सम, बेकिंग सोडा, वॉशिंग सोडा, कास्टिक सोडा, इन सब के ऊपर क्वेश्चन रिपीटेडली दे हैव कम। ओके, सो यू शुड रिमेंबर दिस, यू मस्ट रिमेंबर दिस। सो वॉट इज द फॉर्मूला फॉर जिप्सम? दैट इज CaSO4.2H2O इज जिप्सम। ऑन हीटिंग जिप्सम एट 100 डिग्री सेल्सियस गिव्स यू CaSO4.5H2O एंड 3/2H2O। मतलब ये जो आपका 2H2O था वो आपका डिवाइड हो गया हाफ एच टू ओ में और 3/2H2O में। कैसे हुआ? मतलब जो आपका जिप्सम के अंदर डॉट 2H2O था दैट इज डिवाइडेड इन टू हाफ एच टू ओ एंड 3/2H2O, इट इज अगेन दैट विल बी 2H2O, ठीक है। तो ये कैसे डिवाइड हो जाता है? क्या बन जाता है? CaSO4.5H2O। अब जो आपका ये CaSO4.5H2O है दैट इज कॉल्ड योर प्लास्टर ऑफ पैरिस। तो जिप्सम को जब आप हीट करते हो 100 डिग्रीज पे यू विल गेट प्लास्टर ऑफ पैरिस, ठीक है। CaSO4.5H2O, दोनों के फॉर्मूलाज में डिफरेंस क्या है? जस्ट एच टू ओ के अमाउंट का। एच टू ओ उसमें कितना होता है? 2H2O, इसमें होता है हाफ एच टू ओ। मीन्स द टू फॉर्मूला यूनिट्स ऑफ CaSO4 शेयर वन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। ओके, यूजेस कास्ट फॉर हीलिंग फ्रैक्चर्स, फ्रैक्चर्स को हील करने के लिए वी यूज प्लास्टर ऑफ पेरिस। सो द इम्पॉर्टेंट थिंग इज जिप्सम, केमिकल फॉर्मूला फॉर दैट इज CaSO4.2H2O। नेक्स्ट इज योर प्लास्टर ऑफ पेरिस। फॉर्मूला फॉर दैट इज CaSO4.5H2O, ठीक है। हाउ वी गेट इट? व्हेन वी हीट दिस सब्सटेंस इज 100 डिग्री सेल्सियस, जब आप जिप्सम को 100 डिग्रीज पे हीट करते हो यू गेट POP, दैट इज योर प्लास्टर ऑफ पेरिस। एंड POP इज फॉर सीलिंग्स में तो यूज होता है ऑब्वियसली, एंड फ्रैक्चर्स वगैरह में भी यूज होता है उनको हील करने के लिए। नेक्स्ट, दीज आर सम वेरी इंपॉर्टेंट टेबल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टेबल फॉर यू बिकॉज UPSC हैव आस्क्ड एंड सेवरल एग्जाम्स दीज क्वेश्चन कम, एंड UPSC हैव ऑल्सो गिवन दीज क्वेश्चन की वॉट आर दी सब्सटांसिस दैट कंटेन्स डिफरेंट एसिड्स। फॉर एग्जाम्पल्स, लेमन्स एंड ऑरेंजेस में कौन सा एसिड होता है? सिट्रिक एसिड। लेमन्स ऑरेंजेस जो नेचुरली आपके जो सॉर सब्सटांसिस होते हैं दैट कंटेन सिट्रिक एसिड, ठीक है। सॉर मिल्क में क्या होता है? जो मिल्क प्रोडक्ट्स होते हैं उन सब में क्या होता है? लैक्टिक एसिड, वेदर इट इज मिल्क, वेदर इट इज बटर मिल्क, वेदर इट इज कर्ड और एनीथिंग, मिल्क प्रोडक्ट्स आर कॉल्ड हैव लैक्टिक एसिड। रेंसिड बटर, जो खराब बटर होता है उसमें क्या होता है? बटरिक एसिड, जो रेंसिड हो जाता है, जो ऑक्सीडाइज हो जाता है, ठीक है। ग्रेप्स हैव टार्टरिक एसिड, ग्रेप्स में कौन सा होता है? टार्टरिक एसिड, ठीक है। ग्रेप्स हुआ या फिर आपका टेमरेंड हुआ, जो आपकी इमली होती है टेमरिंड, उसमें भी क्या होता है? टार्टरिक एसिड होता है। ग्रेप्स में भी टार्टरिक एसिड होता है।
विनेगर में क्या होता है आपका एसिटिक एसिड, द फॉर्मूला फॉर एसिटिक एसिड इज CH3COOH, ये हमने कल की क्लास में किया था. सो द फॉर्मूला फॉर एसिटिक एसिड इज दिस एंड द नेम इज विनेगर. यूपीएससी कैन गिव यू विनेगर, गिव अस द केमिकल फॉर्मूला फॉर दैट, और ही कैन गिव यू केमिकल फॉर्मूला एंड आस्क यू द कॉमन नेम दैट इज विनेगर और केमिकल नेम दैट इज योर एसिटिक एसिड. एप्पल्स में कौन सा एसिड होता है? मैलिक एसिड. ठीक है, फैट्स में कौन सा एसिड होता है? स्टियरिक एसिड. टमाटोज, वुड सॉरेल पे क्या होता है? ऑक्सैलिक एसिड. सोडा वाटर, एरेटिक ड्रिंक्स में क्या होता है? कार्बोनिक एसिड, क्योंकि सोडा वाटर एरेटिक ड्रिंक्स में क्या निकलता है? CO2. तो कौन सा एसिड होगा? कार्बोनिक एसिड. सो दिस इज अ टेबल फॉर यू टू लर्न, लर्न दिस टेबल सो दैट यू कैन रिमेंबर. एंड आंट के स्टिंग में, बी के स्टिंग में आई थिंक आपका होता है मेथोनिक एसिड. ठीक है, ऐसे और भी एक दो हैं, यू शुड रिमेंबर कि आपको पता होना चाहिए कि किस किस सब्सटेंस में कौन कौन से एसिड्स होते हैं. ओके, सो आई एम अगेन रिवाइजिंग. लेमन, ऑरेंज, सिट्रिक एसिड, सॉर मिल्क, मिल्क प्रोडक्ट्स, लैक्टिक एसिड, रेंसिड बटर, बटरिक एसिड, बटर यानी कि बटरिक एसिड, ग्रेप्स, कोई भी खट्टी चीज जो ओवरली खट्टी होती है दैट इज टार्टरिक एसिड, विनेगर एसिटिक एसिड, एप्पल्स मैलिक एसिड, फैट्स स्टेरिक एसिड, टमाटो ऑक्सैलिक एसिड एंड सोडा वाटर या फिर जो भी एरेटिक ड्रिंक्स होती है जिसमें आप मतलब जिसको आप ऐसे करके फिर खोलते हैं ना जिसमें एयर बबल्स होते हैं दैट इज योर कार्बोनिक एसिड. उनमें कौन सा एसिड होता है? कार्बोनिक एसिड्स. ठीक है, नाउ दीज आर योर प्रीवियस योर क्वेश्चंस, ठीक है, विच हैव कम इन सीरियस एग्जाम्स रिपीटेडली. जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस हैं दीज आर दोज. सो नाउ सॉल्व दिस क्वेश्चन, मैच द लिस्ट 1 विद लिस्ट 2 एंड सिलेक्ट द करेक्ट आंसर यूजिंग द कोड्स गिवन बिलो द लिस्ट. ओके, सो दीज आर द लिस्ट 1, दिस इज लिस्ट 2, यू हैव टू मैच द फॉलोइंग, ये लैक्टिक एसिड, टार्टरिक एसिड, ऑक्सैलिक एसिड एंड सिट्रिक एसिड, ये आर टैमरिंड, ऑरेंज, टमाटो एंड सॉल्ट, विच ऑप्शन विल बी करेक्ट? सो आंसर मी इफ यू नो द आंसर्स, तो आप नीचे कमेंट करो सो दैट पहले मैं आपके आंसर्स देखूंगी, उसके बाद आई विल टेल यू द करेक्ट आंसर. ओके, तो सॉल्व इट. ओके, सो लेट्स डू इट. व्हाट कैन बी द आंसर्स? लैक्टिक एसिड किस में होता है? मिल्क प्रोडक्ट्स में. सो मिल्क प्रोडक्ट इज सॉर कर्ड, जो कर्ड है आपकी वो क्या है? मिल्क प्रोडक्ट है, तो इसमें क्या होगा आपका? लैक्टिक एसिड. टार्टरिक एसिड किस में होता है? खट्टी चीज़ों में लाइक टर्मरिन या फिर ग्रेप्स, उसमें क्या होगा आपका? टार्टरिक एसिड. सो ऑक्सैलिक एसिड इज प्रेजेंट इन टमाटो, टमाटो में क्या होता है? ऑक्सैलिक एसिड. सिट्रिक एसिड होता है आपका ऑरेंज में. सो वॉट इज द आंसर? ए बी सी डी. ए इज फॉर 4, बी 1, सी इज योर ऑक्सैलिक 3 या एंड डी इज योर 2, राइट? या सो 4132 दैट इज योर 4132 ऑप्शन डी. सो ऑप्शन डी इज योर करेक्ट आंसर. ओके, ओमकार पाटिल ऑप्शन सी. नो, ऑप्शन सी इज रॉन्ग. द करेक्ट सीक्वेंस इज दिस 4132 431. ओके, आपने 3 और बी और सी को गलत कर दिया, यानी कि बी को आपने इस टमराइंड की जगह कहीं और मिला दिया है, दैट इज योर 3 यानी कि टमाटो. नो, टमाटो हैव ऑक्सैलिक एसिड, हाउ कैन यू रिमेम्बर? टमाटो में देखो दो ओ होते हैं ना, टी के बाद भी ओ है और लास्ट में भी टी के बाद ओ है, तो जिसमें ज्यादा ओ ओ दिखाई दे तो आप रिमेम्बर करो कि वो ओ से ही स्टार्ट होता है, दैट इज योर ऑक्सैलिक एसिड. दिस इज हाउ आई रिमेम्बर. आई डू नॉट नो वेदर दिस स्टेप विल वर्क फॉर यू और नॉट, बट दिस इज माई वे ऑफ रिमेंबरिंग इट कि टमाटो ओ ओ आता है इसमें, इसलिए ऑक्सैलिक भी ऑल्सो स्टार्ट विद ओ लेटर, सो टमाटो ऑक्सैलिक एसिड. ओके, ओमकार पाटिल ऑप्शन डी, यस करेक्ट. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज द पर्पस ऑफ एडिंग बेकिंग सोडा टू डो? जो भी हम लोग डो बनाते हैं किसी भी चीज का, वेदर इट इज फ्लोर का या व्हीट का, जिसका भी हम लोग बनाते हैं डो, वी एड बेकिंग सोडा टू इट. व्हाई, व्हाट इज द रोल ऑफ बेकिंग सोडा इन दैट? ऑप्शन ए टू जनरेट मॉइस्चर, ऑप्शन बी टू गिव अ गुड फ्लेवर,
option C to give a good color, and option D to generate carbon dioxide. Which of the following options can be correct according to you? Comment in the comment section, live chat, so that I can see your answer. These days, very few students are coming to the live classes. What is the reason? Are they preparing because the exam is near, so they are busy in their own preparation, self-study, or there is any other thing? Omkar Patil, option D, that is to generate carbon dioxide. Yes, correct. हम लोग CO2 को generate कराने के लिए ही उसमें baking soda add करते हैं. What is the function of CO2 basically? पहली बात तो आप बेकिंग सोडा डालते हो डो में, सो दैट CO2 जनरेट हो. CO2 जनरेट क्यों करने के लिए? ताकि उसको हम और ज़्यादा फुला सकें. मतलब वो जो डो आपने जितना बनाया उसमें जो है CO2 के छोटे छोटे बबल्स अंदर बन जाएंगे उस डो में, और जिससे क्या होगा, आपका भी जो भी डो है वो पहले के अमाउंट से डबल अमाउंट का हो जाएगा और वो फूल जाएगा, जिससे कि आपके अच्छे जो भी आप कुकिंग कर रहे हो वो बेटर होगी, ज़्यादा अच्छी होगी, ज़्यादा लाइट वेट होगी. ठीक है, तो CO2 के एयर बबल्स बनाने के लिए हम उसमें बेकिंग सोडा यूज़ करते हैं. ठीक है, एंड वॉट इज़ द फॉर्मूला फॉर बेकिंग सोडा? ये भी कमेंट करो कि इसका फॉर्मूला क्या है और इसका केमिकल नेम क्या है बेकिंग सोडा का. ठीक है, वो भी कमेंट करके बताओ, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करेंगे. नो वन नोज द फॉर्मूला. अभी आपने पढ़ा है कि वॉट इज द फॉर्मूला फॉर बेकिंग सोडा? ओमकार पाटिल, सोडियम बाय, ओके अभी आपने आधा ही लिख पाए हो. ओके बट आई गॉट इट, सो लेट मी राइट इट. वॉट इज द फॉर्मूला फॉर बेकिंग सोडा? दैट इज योर NaHCO3. And the chemical name for that is sodium hydrogen carbonate. So this is the chemical name for that and this is your formula for that. How the name कैसे बनता है? Sodium है तो उसके लिए sodium, hydrogen है तो उसके लिए hydrogen, and CO3 है, that is your carbonate. ओके या करेक्ट, ओमकार इज करेक्ट. नेक्स्ट इज व्हाट इज द पीएच ऑफ प्योर वाटर? ये कल की क्लास से है ये क्वेश्चन, कल हमने ये कवर कर लिया था. पीएच प्योर वाटर की कितनी होती है? कमेंट करो. ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 6, ऑप्शन सी 7 एंड ऑप्शन डी 10. व्हाट कैन बी द पीएच ऑफ अ प्योर वाटर? ओमकार पाटिल, ऑप्शन डी, दैट इज योर 7. यस करेक्ट. प्योर वाटर क्या होता है? जिसकी पीएच 7 हो, दैट मीन्स इट शुड बी न्यूट्रल इन नेचर. ठीक है, वो न्यूट्रल होना चाहिए नेचर में, उसकी कोई भी ना तो वो एसिडिक होना चाहिए ना ही वो बेसिक होना चाहिए. ठीक है, आपका जो प्योर वाटर उसी को बोलेंगे जो न्यूट्रल होता है. न्यूट्रल की पीएच रेंज क्या होती है? 7. आपका टोटल पीएच स्केल कहाँ से कहाँ तक होता है? 0 to 40. ठीक है,
इट लुक्स लाइक 17 बट इट इज 14, ठीक है. सो 0 टू 7 एसिडिक, 7 टू 14 बेसिक, और 7 वाले न्यूट्रल. ओके, नेक्स्ट. इफ अ लाइमस्टोन पीस इज डिप्ड इन वाटर अ बबल इवॉल्व. द बबलिंग इज ड्यू टू, जब आप एक लाइमस्टोन यानी कि चूना पत्थर आप उसको जब वाटर में डिजॉल्व करते हो बबलिंग होती है. बाय द गैस रिस्पॉन्सिबल फॉर बबलिंग इज ऑप्शन ए हाइड्रोजन, ऑप्शन बी ऑक्सीजन, ऑप्शन सी वाटर वेपर, एंड ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड. विच ऑप्शन इज करेक्ट? फोम का पैडल CO2, गैस करेक्ट. CO2 रिलीज होती है बबलिंग के लिए. कौन सी गैस रिलीज होती है? CO2, दैट इज योर ऑप्शन डी विच इज करेक्ट. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. द लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज यूज अ केमिकल टेस्ट टू अप्रोक्सीमेट अ पर्सन ब्लड एल्कोहल लेवल. जो आपकी एनफोर्समेंट एजेंसीज होती हैं लाइक पुलिस हो गई या और भी कोई भी जो भी जो लॉज एंड जो लॉज को जो है आपकी एनफोर्स करती हैं ऐसी एजेंसीज, वो किसी भी पर्सन में उसने अल्कोहल लिया है नहीं, उसके ब्लड में कितना अल्कोहल का लेवल है, उसके लिए कोई टेस्ट करती हैं. वो कैसे होता है? द पर्सन इज अंडरगोइंग द टेस्ट ब्लोज इनटू द माउथ पीस ऑफ अ बैग कंटेनिंग सोडियम डाइक्रोमेटिक सॉल्यूशन इन एसिडिक मीडियम. एक बैग में उससे ब्लो करवा के देखते हैं उस पर्सन से जिसका टेस्ट हो रहा है, जिसमें ये वाला जो भी केमिकल है वो होता है, दैट इज द सोडियम डाइक्रोमेट सॉल्यूशन होता है, ठीक है. अ केमिकल रिएक्शन विद एथेनॉल चेंजेस द कलर ऑफ द सॉलिड सॉल्यूशन फ्रॉम. फिर एक केमिकल रिएक्शन होती है और उसमें कुछ कलर चेंज हो जाता है. उस कलर के चेंज को देख के, उस कलर को देख के जो है जो आपकी एनफोर्समेंट एजेंसीज होती हैं पुलिस फॉर एग्जाम्पल, वो चेक करती हैं कि द पर्सन इज एल्कोहलिक, द पर्सन इज ड्रंक और नॉट, ठीक है. सो वॉट इज द चेंज ऑफ कलर? द ऑप्शन ए ऑरेंज टू ग्रीन, ऑप्शन बी ऑरेंज टू कलरलेस, ऑप्शन सी येलो टू ऑरेंज, एंड ऑप्शन डी कलरलेस टू ऑरेंज. तो कौन सा जो है कलर चेंज होता है? ओके okay? किसी का हुआ तो नहीं है ये वाला टेस्ट? कभी पुलिस ने पकड़ा हो फिर एल्कोहल टेस्ट किया हो? हाँ ओमकार पाटिल नहीं. चलो आपका नहीं हुआ है ओमकार, तो आपको कैसे पता होगा इसका आंसर? तो लेट मी टेल यू द आंसर. ओके सो आंसर इज ऑप्शन ए, दैट इज ऑरेंज टू ग्रीन. इफ द पर्सन हैव टेकन अल्कोहल तो उसका कलर ऑरेंज से ग्रीन हो जाएगा, अदरवाइज वो कलर ऑरेंज ही रहेगा, इट विल स्टे ऑरेंज. एंड इफ इट कन्वर्ट्स टू ग्रीन दैट मीन्स द पर्सन हैज टेकन अल्कोहल, ठीक है. सो दिस इज हाउ दे टेस्ट. नेक्स्ट. जिप्सम दैट इज CaSO4.2H2O इज एडेड टू अ क्लिंकर ड्यूरिंग सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग. सीमेंट की जब मैन्युफैक्चरिंग होती है उस इंडस्ट्री में जिप्सम को ऐड करते हैं, क्यों? द रीजन फॉर दैट, ऑप्शन ए डिक्रीज द रेट ऑफ सेटिंग सीमेंट, ऑप्शन बी बाइंड द पार्टिकल्स ऑफ कैल्शियम सिलिकेट, ऑप्शन सी फैसिलिटेट द फॉर्मेशन ऑफ कोलोइडल जेल, और ऑप्शन डी इम्पार्ट स्ट्रेंथ टू द सीमेंट. तो इनमें से किस रीजन्स की वजह से जो है आप लोग जिप्सम इंडस्ट्रीज में जिप्सम ऐड होता है, जो जहाँ पे सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री होती है उसमें व्हाई वी ऐड जिप्सम टू द सीमेंट, द प्रिपरेशन ऑफ सीमेंट में जिप्सम क्यों ऐड होता है? व्हाट कैन बी द आंसर?
ओके, सो द आंसर विल बी ऑप्शन ए, दैट इज टू डिक्रीज द रेट ऑफ सेटिंग सीमेंट. जब भी मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट होती है इंडस्ट्रीज में, व्हेन इट इज गेटिंग मैन्युफैक्चर्ड, सो मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे यू ऐड जिप्सम, सो दैट इसका जो सेटिंग रेट है, रेट ऑफ सेटिंग है, मतलब जो सीमेंट है वो सेट ना हो, जल्दी से सेट ना हो, इसलिए भी ऐड जिप्सम टू दैट, ताकि उसका रेट ऑफ सेटिंग डिक्रीज कर सके और आप उसको अच्छे से प्रोसेस कर सको. वरना हो सकता है कि आप उसकी मैन्युफैक्चरिंग करते टाइम वो बहुत जल्दी सेट हो जाता हो, ताकि उसकी सेटिंग को थोड़ा सा डिले करने के लिए वी ऐड जिप्सम टू दैट. एंड वॉट इज द फॉर्मूला फॉर जिप्सम? दैट इज CSO4.2H2. ठीक है, और आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस के लिए क्या फॉर्मूला होता है? CSO4.5H2. ठीक है, एंड हाउ इट इज प्रिपेयर्ड? व्हेन यू हीट जिप्सम एट 100 डिग्री सेल्सियस, यू गेट POP, दैट इज प्लास्टर ऑफ पेरिस. ओके, ओमकार पाटिल, ऑप्शन ए. ऑप्शन ए, यस, करेक्ट करेक्ट, ऑप्शन ए वॉज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज द गैस विच टर्न्स लाइम वाटर मिल्की, जो गैस जो लाइम वाटर को मिल्की कर देती है, दैट इज योर कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, अमोनिया और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड. विच ऑफ द ऑप्शंस कैन बी करेक्ट? सो द गैस विच टर्म्स लाइम वाटर मिल्की इज कार्बन डाइऑक्साइड, दैट इज योर अगेन CO2. ओके, लाइम वाटर को जो मिल्की कलर देती है, मिल्की अपेयरेंस देती है, दैट इज योर CO2. नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑन द लेबल्स ऑफ द बॉटल सम सॉफ्ट ड्रिंक्स आर क्लेम्ड टू बी एसिडिटी रेगुलेटर्स, दे रेगुलेट एसिडिटी यूजिंग वॉट? कुछ आपकी जो सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं उनके ऊपर लिखा होता है, लेबल लगा होता है दैट दे आर एसिडिटी रेगुलेटर्स, वी यूज सच ड्रिंक्स एंड दे रेगुलेट एसिडिटी, तो वो कैसे एसिडिटी को रेगुलेट करती है, यूजिंग वॉट? ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन डी ऑप्शन बी बाइकार्बोनेट सॉल्ट्स, ऑप्शन सी बोथ ए एंड बी, एंड ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड एंड लाइम. इसमें से कौन सा सब्सटेंस यूज करके जो है ये एसिडिटी रेगुलेट होती है? विच ऑफ द ऑप्शन कैन बी करेक्ट? ओमकार पाटिल, ऑप्शन ए दैट वॉज CO2, यस करेक्ट. 98 का ए, दैट इज CO2, या करेक्ट. राज यादव, 98 ए, करेक्ट. राज यादव, 99 का ऑप्शन ए, दैट इज CO2, दैट मीन्स CO2 इज यूज टू कंटेन एसिडिटी. ओके, लेट अस सी. एंड ओमकार पाटिल, योर आंसर इज अगेन CO2 फॉर क्वेश्चन नंबर 99, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. एसिडिटी का मीन क्या है कि जब आपका जो स्टमक का पीएच है वो इतना रहना चाहिए, 1.5 to 4 रहना चाहिए नॉर्मल कंडीशंस में. ठीक है, बट जब आपको एसिडिटी होती है तो देन इट इज डिक्रीज बिलो दैट, तो ये आपका इससे भी कम हो जाता है, हो सकता है 1 पे आ जाए, इससे कम हो जाए, तो मतलब हाईली एसिडिक हो गया. तो उस एसिडिटी को रेगुलेट करने के लिए हम एक ऐसे सॉल्ट का यूज करते हैं जो कि इसको बेसिक सॉल्यूशन में कन्वर्ट करें, मतलब जो हाईली बेसिक होंगे, ताकि जब आप एसिड में बेस ऐड करोगे तभी तो वो न्यूट्रल होगा, एसिड में एसिड डालोगे तो और ज्यादा एसिडिक होगा. इफ यू ऐड मोर सॉल्ट टू द एसिडिक देन इट विल नॉट हैव एनी इफेक्ट ऑन एसिड, तो एसिड के ऊपर सॉल्ट का कोई एसिड नहीं इफेक्ट नहीं होगा. तो वॉट विल यू ऐड? यू विल ऐड बेस टू टू दिस एसिडिटी में, आप बेस यूज करते हो ताकि आपकी एसिडिटी जो है रेगुलेट हो, वो थोड़ी बेसिक हो, उसका पीएच जो है थोड़ा इंक्रीज हो, तो उसके लिए वी यूज बाइकार्बोनेट सॉल्ट. ठीक है, उसमें बाइकार्बोनेट सॉल्ट क्या होते हैं? बेसिक होते हैं नेचर में, तो बाइकार्बोनेट सॉल्ट को हम यूज करते हैं. सो ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर. ओके, ओमकार पाटिल, 99, आई एम नॉट श्योर. सो द आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 99, दैट इज ऑप्शन बी, दैट इज योर बाइकार्बोनेट सॉल्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन, एंटा एसिड्स आर कॉमनली यूज टू गेट रिड ऑफ एसिडिटी, और जो एसिडिटी को यूज करने के लिए जो यूज होते हैं जो सब्सटेंसेस, उनको वी कॉल एंटा एसिड्स. ओके, दैट मीन्स अगेंस्ट एसिड्स, एंटी टू एसिड्स दैट आर एंटा एसिड्स. ओके, इन स्टमक कॉमनली यूज एंटा एसिड, जो हम जनरली कॉमन से एंटा एसिड यूज करते हैं, दैट इज ऑप्शन ए सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट, ऑप्शन बी मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ऑप्शन सी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और ऑप्शन डी मैग्नीज एसिटेट. विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन कैन बी यूज एज एन एंटा एसिड टू रेगुलेट एसिडिटी?
ओमकार पाटिल, क्वेश्चन नंबर 100 का है, ऑप्शन बी दैट इज मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। एनिमल एंड्स विद द आंसर्स। सो एज आई हैव टोल्ड यू व्हाट वी यूज टू रेगुलेट एसिड्स, वी यूज बेसिस। एसिडिटी को रेगुलेट करने के लिए वी यूज बेसिस, एंड द मोस्ट कॉमनली यूज बेसिस MgOH ट्वाइस, दैट इज योर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, दैट इज योर ऑप्शन बी। सो ऑप्शन बी इज करेक्ट, येस ओमकार इज करेक्ट। नेक्स्ट, दिस इज द रिएक्शन एंड वॉट काइंड ऑफ रिएक्शन दिस इज, दैट इज NaOH प्लस HCl इक्वल्स टू NaCl प्लस H2O। मैंने आपको इन द स्टार्टिंग ऑफ द लेक्चर आई हैव टोल्ड यू इन केमिकल रिएक्शन लेक्चर की कितने टाइप्स ऑफ रिएक्शन होती है, किस टाइप में क्या रिएक्शन होती है। दिस इज आस्किंग विच काइंड ऑफ रिएक्शन इज दिस। ऑप्शन ए सोडियम इज ऑक्सीडाइज एंड ऑक्सीजन इज रिड्यूस इन दिस रिएक्शन। ऑप्शन बी सोडियम इज ऑक्सीडाइज एंड क्लोरिन इज रिड्यूस। ऑप्शन सी सोडियम एंड हाइड्रोजन बोथ आर ऑक्सीडाइज, एंड ऑप्शन डी नन ऑफ देम आर ऑक्सीडाइज और रिड्यूस। विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन कैन बी करेक्ट अकॉर्डिंग टू दिस रिएक्शन। सो ऑक्सीडेशन क्या होता है? फॉर एनी रिएक्शन व्हाट वी से ऑक्सीडेशन, कोई भी सब्सटेंस ऑक्सीडाइज कब होता है? इन टू केसेस, आइदर ऑक्सीजन इज एडेड, या तो उसमें ऑक्सीजन एड हुई हो, या फिर रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, या फिर उसमें से एच प्लस जो है निकल गया हो। या तो हाइड्रोजन रिमूव हुई हो या फिर ऑक्सीजन एड हुई हो, दैट विल बी ऑक्सीडेशन। और इसका जो रिवर्स होता है दैट इज योर रिडक्शन। जब उल्टा हो दैट मीन्स एडिशन ऑफ हाइड्रोजन एंड रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, जो इसका रिवर्स होता है दैट इज योर रिडक्शन। तो आप देखो इसमें से किसी भी सब्सटेंस के साथ ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हुआ है। NaOH के पास था, ठीक है, NaOH में क्या हो गया, क्लोरीन में क्या था, एच निकल गया, और HCl था, HCl में क्लोरीन था, क्लोरीन में क्या हुआ, एच पॉजिटिव तो चला गया और Na आ गया, मतलब एच पॉजिटिव तो चला गया लेकिन क्या क्लोरीन में, दैट मीन्स क्लोरीन आपका ऑक्सीडाइज हुआ क्योंकि क्लोरीन से एच निकल गया, ठीक है। तो यहाँ पे किसी भी ऑप्शन में क्लोरीन ऑक्सीडाइज दे रखा है, ऑक्सीजन इज रिड्यूस्ड, सोडियम ऑक्सीडाइज, क्लोरीन इज रिड्यूस्ड, इसमें किसी में भी क्लोरीन ऑक्सीडाइज नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। पहली बात तो ये हो गया। सेकेंड, H2O बना, यानी कि NaOH में से OH चला गया और वाटर बना लिया, ठीक है। तो इसमें से किसी भी रिएक्शन में कोई भी सब्सटेंस ना तो ऑक्सीडाइज हुआ है ना ही रिड्यूस हुआ है। सो ऑप्शन डी इज करेक्ट, दैट इज नन ऑफ देम आर ऑक्सीडाइज और रिड्यूस। इसमें से ना तो किसी का ऑक्सीडेशन हुआ है ना ही रिडक्शन हुआ है। सो ऑप्शन डी इज योर करेक्ट आंसर। या ओमकार पाटिल, यस इट इज करेक्ट, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ना कोई ऑक्सीडाइज हुआ है ना ही रिड्यूस हुआ है, ये न्यूट्रलाइज हुआ है। हाउ इट इज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, बिकॉज NaOH इज व्हाट, इट इज योर बेस, HCl इज योर व्हाट, एसिड, एंड व्हाट यू फॉर्म NaCl, दैट इज योर कॉमन सॉल्ट प्लस वाटर, दैट इज योर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। सो इट इज करेक्ट, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, और वैसे भी न्यूट्रलाइजेशन में ना तो ऑक्सीडेशन होता है ना ही रिडक्शन होता है, दैट इज वाई ऑप्शन डी इज योर करेक्ट आंसर। ओके, नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्ट अबाउट बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा के बारे में से इनमें से कौन सी स्टेटमेंट रॉन्ग है? इट इज नॉट करेक्ट। ऑप्शन ए इट इज यूज इन सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर। ऑप्शन बी इट इज एडेड फॉर फास्टर कुकिंग। ऑप्शन सी इट इज अ कोरोसिव बेस, एंड ऑप्शन डी इट न्यूट्रलाइजेस एक्सेस एसिड इन स्टमक। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट फॉर बेकिंग सोडा?
So the correct answer is option C. It is a corrosive base. This is wrong statement about baking soda. Baking soda का कोई भी corrosive base नहीं होता. Corrosion cause it does not cause corrosion. ठीक है. So option A, that is it is used for soda acid fire extinguisher. Yes, correct. It is added for faster cooking. Yes. It neutralizes excess acid in stomach. Yes. Because it is basic in nature. So option C is wrong about baking soda. That is it has a corrosive base. Omkar Patil, option C correct. Now next, which of the following solutions will not change the color of blue litmus paper to red? इसमें से कौन सा सॉल्यूशन जो है लिटमस पेपर का कलर ब्लू टू रेड नहीं करेगा? ऑप्शन वन इज एसिडिक सॉल्यूशन, बी टू इज बेसिक सॉल्यूशन एंड थर्ड इज कॉमन सॉल्ट सॉल्यूशन. तो सिलेक्ट द करेक्ट आंसर यूजिंग द कोड्स गिवन बिलो. इनमें से कौन सा कोड है जो सही होगा, मतलब विच ऑफ द फॉलोइंग इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस? राज यादव, मैम आई हैव रिवाइज फिजिक्स फ्रॉम योर वीडियोज एंड नाउ रिवाइजिंग केमिस्ट्री फ्रॉम रिकॉर्डिंग्स एंड इफ पॉसिबल प्लीज ब्रिंग सेशंस ऑफ बायोलॉजी ऑल्सो. सी आई विल ट्राई बट यू नो द टाइम इज वेरी लेस. ऑन 10th अप्रैल आई थिंक योर सी डी एस इज ऑन 10th अप्रैल. सो वी हैव वेरी लेस टाइम. सो बिकॉज बायोलॉजी हैव लेसर परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस फ्रॉम साइंस, बायो से भी क्वेश्चंस आते हैं बट आई थिंक एज कम्पेयर टू फिजिक्स एंड केमिस्ट्री बायो से थोड़े कम आते हैं. तो अगर इफ आई हैव टू लीव वन पार्ट ऑफ साइंस तो आई विल लीव बायो बिकॉज क्योंकि बिकॉज ऑफ टाइम. टाइम कंस्ट्रेंट नहीं होता तो आई वुड हैव कवर्ड बायोलॉजी ऑल्सो बट टाइम कंस्ट्रेंट है एंड सिंस इट इज़ अ क्रैश कोर्स सो मैंने फिजिक्स और केमिस्ट्री उठाया बिकॉज अभी तो टाइम है ही नहीं बायो के लिए. ओके. ओके, व्हाट इज द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन? सी, ब्लू लिटमस को रेड कौन से सॉल्यूशंस करेंगे? ब्लू टू रेड कौन से सॉल्यूशंस कर सकते हैं जो कि एसिडिक एसिडिक होंगे. ठीक है. एंड इसने बोला है इट विल नॉट चेंज. कौन से सॉल्यूशंस जो ब्लू लिटमस को रेड नहीं करेंगे, यानी कि एसिडिक तो करेगा तो क्या होगा, बेसिक नहीं करेगा. और कॉमन सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट क्या होता है आपका, न्यूट्रल होता है नेचर में तो सॉल्ट भी नहीं करेगा. सो बेसिक सॉल्यूशन एंड कॉमन सॉल्ट सॉल्यूशन. ओमकार पाटिल, सी ओनली, सी ओनली वन, ओनली एसिडिक इसमें लिखा है. ओमकार यू हैव मिस दैट वर्ड, विल नॉट चेंज, चेंज नहीं करेंगे. अगर ये होता कि विल चेंज तो आपका होता है ओनली वन ऑप्शन ए. बट दिस इज द ट्रिक की यूपीएससी में क्वेश्चंस को थोड़ा सा वो नॉट लगा देता है जो वी यूजुअली मिस. सो इसने बोला है नॉट चेंज, तो नॉट चेंज विल बी बेसिक सॉल्यूशन दैट इज बेस एंड कॉमन सॉल्ट. सो ऑप्शन बी इज करेक्ट, दैट इज 2 एंड 3. ब्लू लिटमस को रेड कौन करेगा जो एसिडिक होगा, दैट इज योर वन ऑप्शन. बट इसने बोला है कौन नहीं करेगा, विल नॉट चेंज, तो दैट इज योर बी एंड सी, ऑप्शन 2 एंड 3, दैट इज योर ऑप्शन बी. बी इज करेक्ट. ओके. नेक्स्ट, द प्लास्टर ऑफ अ वाइट मटेरियल, व्हाट हैपेंड? ओके सॉरी, अपने आप जो है ये इधर आ गया. ओके, अभी दो क्वेश्चंस बचते हैं. व्हाट इज दिस? ओके. सो द पेस्ट ऑफ वाइट मटेरियल इन वाटर इज यूज्ड टू मेंटेन अ फ्रैक्चर्ड बोन फिक्स्ड इन प्लेस. आप एक वाइट मटेरियल यूज करते हो जो कि वाटर में मिक्स होता है, किसको रिपेयर करने के लिए, फ्रैक्चर्ड बोन को रिपेयर करने के लिए. द व्हाइट मटेरियल यूज्ड इज कॉल्ड, जो व्हाइट मटेरियल यूज होता है उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन ए ब्लीचिंग पाउडर, ऑप्शन बी प्लास्टर ऑफ पेरिस, ऑप्शन सी पावर ऑफ जिंक ऑक्साइड एंड ऑप्शन डी लाइम पाउडर. इनमें से कौन सा है वो व्हाइट पाउडर दैट इज यूज टू ट्रीट फ्रैक्चर्ड बोन्स? ओके, एंड दिस क्वेश्चन कम इन 2017 सेकेंड सीडीएस, दैट इज वेरी रिसेंट. ओके, सो व्हाट इज द आंसर फॉर दैट?
ओमकार पाटिल ऑप्शन बी आई थिंक दैट वाज योर फॉर लास्ट क्वेश्चन या लास्ट क्वेश्चन ऑप्शन बी वाज करेक्ट व्हाट इज द क्वेश्चन आंसर फॉर दिस क्वेश्चन दैट इज क्वेश्चन नंबर 186 186 का क्या आंसर होगा सो जो फ्रैक्चर्ड बोन के लिए ट्रीट करने के लिए जो वाउट पाउडर होता है दैट इज योर पीओपी दैट इज योर प्लास्टर ऑफ पेरिस ठीक है फ्रैक्चर्ड बोन्स को ट्रीट करने के लिए क्या यूज होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस एंड व्हाट इज द केमिकल फॉर्मूला फॉर दैट CaSO4 डॉट हाफ एच टू दैट इज योर प्लास्टर ऑफ पेरिस नेक्स्ट दिस इज योर लास्ट क्वेश्चन फॉर टूडेज क्लास स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू ये क्या है इसका मैंने आगे के ऑप्शन नहीं रखे मतलब यू यू शुड हाउ यू टू सॉल्व इट कि एक स्टेटमेंट दी हुई है और सेकेंड स्टेटमेंट उसकी एक्सप्लेनेशन है तो यू हैव टू गेस द वेदर द एक्सप्लेनेशन इज करेक्ट और नॉट एंड वेदर द स्टेटमेंट इज इन इट सेल्फ इज करेक्ट और नॉट ओके तो स्टेटमेंट वन ड्यूरिंग इनडाइजेशन मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज टेकन टू गेट रिड ऑफ पेन इन स्टमक जब भी इनडाइजेशन होता है तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया हम लोग यूज करते हैं टू गेट रिड ऑफ द पेन सो ये है आपकी स्टेटमेंट वेदर इट इज ट्रू और नॉट फर्स्ट यू हैव टू डिसाइड दैट एंड इफ इट इज ट्रू देन वॉट इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन फॉर दैट दैट इज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज अ बेस एंड इट न्यूट्रलाइजेज द एक्सेस एसिड इन स्टमक दिस इज द रीजन वाई वी यूज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज इट करेक्ट रीजन और नॉट एंड डू वी यूज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया और नॉट सो आंसर करो कि वेदर बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट और नॉट ओमकार पाटिल बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट एंड सपोर्ट्स द स्टेटमेंट या यस ड्यूरिंग इनडाइजेशन यानी कि जब आपको एसिडिटी होती है वी यूज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया टू गेट रिड ऑफ द पेन दिस इज ट्रू स्टेटमेंट द स्टेटमेंट इज ट्रू इन इट सेल्फ एंड द एक्सप्लेनेशन दैट इज मिल्क ऑफ मैग्नीशिया इज अ बेस क्योंकि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बेसिक होता है नेचर में और ये न्यूट्रलाइज कर देता है एक्सेस एसिड को दैट इज ऑल्सो ट्रू उस एसिड की वजह से ही यू फील पेन So both the statements are true, that is correct. So this was the answer for this question. Okay. So that was it for today's class. If you guys are liking my classes and if you like this session, then please like it, share it, comment it, and thank you so much for coming. Next class will be on tomorrow, and my classes are from Saturday to Wednesday at 9:30 a.m. Okay, same channel. Same day, that is Saturday to Wednesday. So thank you so much, guys. Like it if you have liked this session. Keep preparing. Okay, have a nice day.